اسلام علیکم ناظرین، پروگرام کلا خیتر میں اواں جو میزبان ارشاد جاگیرانی اواں جی خدمت میں حاضر آیاں۔ میں بھی دوستو کلا خیتر میں اسا انہاں نے مہمانن سا اواں جی ملاقات کرائندا ہوں، جے کی اساں جی سوچن کے بدلائندا ہیں، جے کی پنجی تحریرن وسیلے، جے کی پنجی لکھن دے وسیلے اساں جی صورت میں سانیا ہڑیندا ہیں، جے کی اساں جا ستل ضمیر جاگائندا ہیں، جے کی جڑے لکھندا ہیں، جن کے پڑھن کھا پوئے اساں جے ذہنن میں ایک شعور کی سگ پیدا تھی، جی اجا آئیڈل ہوں، جی اساں کے جذبن کے جنون ڈیندا، جن کی شاعری پڑھی بدھی کرے اساں جے ساہ کے سکون ایندو ہے، اساں کے جذبن کے جنون ایندو ہے۔ اے جی ماں پہ ذکر کر چکس تو اساں جا آئیڈل ہیں، اساں انہاں کے پڑھی پانچ زندگی جا سلیقہ کیں گزارجن اسی سیکھی وٹھندا ہوں۔ اڑن ہی آئیڈل شخصیتوں کی ملاقات تھی ان پروگرام کلا خیتر میں، اج جی مہمان شخصیت کے اساں پانچ پروگرام میں مدعو کیا، اج اساں پروگرام میں جی مہمان شخصیت کے گھرایا ہے، وہ مہمان دوست، وہ مہمان سجن، وہ اساں جو ساتھی، تمام گھن خوبین جو مالک ہے، وصف ان جو تمام گھنوں ہیں، ایک تو وہ شاعر بھی ہے، بیو تو وہ کہانی کار بھی ہے، ان کا پہرا وہ اداکار بھی رہو، اساں ٹی وی تے ان کے اداکاری کرتے بھی ڈٹھو سی، پوئی بدھو سی تو اداکاری میں ان کے روح کے تسکین نہ آئی، ان کے مزو نہ آیا، ان کے روح اتنے وندر کون، تو ان وی ونی کہانی سے قرب ونڈیو، پوئی وی شاعری بھی کئی، ہاں شاعر بھی ہے، کہانی کار بھی ہے، ماضی قریب جو ایک سٹھو اداکار بھی ہے، اساں بھلی کار چوں تھا پانچے ساتھی پانچے دوست کہانی کار دوست منظور قادر کے، آؤں منظور قادر ان کے کرے چواں تو چو تو ہاں ان حوالہ ایک بھی ہے ڈاکٹر منظور قادر، اج کل ٹھوڑن کے ٹکن کے وار پہ لگائن جو کم کرے تو۔ برحال بھلی کار سائیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سائیں، خوش آئے ہو تو اللہ مہربانی، فرسٹ کلاس ماشاء اللہ، بڑی مہربانی تھا ٹائم دینو، اسان جو پروگرام کلا خیتر میں تم آیا ہو۔ سب کا پہرا جو کو آؤں سوال کرنا چاہیں تو، شو بزنس کی دنیا ڈاڑی رنگین ہے جی، بالکل اداکاری میں ڈاڑو مزو پیند ہے، چس پیند ہے، وہ سمورا جکی بھی مرحلہ اداکاری جا طے بھی کیا تم، ان کا اچانک وی اداکاری جو لاڑو لڑی وی بے پاس تا ہلیا پہ چھا جے کرے بھلا بنیادی طور تے جکا مو اداکاری واری فیلڈ ہوئی وہ بائی چوائس ہوئی، جانی وانی ہلے ہوئے اس تو مکہ اداکاری کرنی ہے۔ اچھا، حالانکہ یہ اعتراف کیا تو اداکاری مجھے نیچر میں کونے۔ اچھا جی، جگنے نیچر میں نہ ہے تو پوہ بلا جانی وانی انہیں پاسے جا چھو شوق تو تاں جو نیچر میں بناو ہو شوق بس چیلنج سمجھی۔ اچھا، کچھ دوست ہویا واقف کار ہویا جے کہ الریڈی تے کم کن پیا، تو پو ان کی چوں مجھے اڑو کم تو ماں بھی کرے سکاں تو، پو انن جی دعوت تے کچھ ڈس نوجوانی جے ڈیہن میں وری مانو کے کچھ پانجا ذاتی چیلنجز بھی ہوندا ہیں زندگی میں۔ صحیح ہے، صحیح پچو، تو کچھ ظاہر ہے جی مانو نوجوانی جی طرف قدم رکھے تو وری ذاتی زندگی میں کچھ انسیڈنٹس حادثہ بیڑا اچن تھا، اور مانو چاہیندو تھا اسی اڑی جائے تے نمایاں ہو جوں جو ہر مانو جی نظر میں ہو جوں۔ بالکل صحیح ہے، تو ان دور میں ماں سمجھا تو میڈیا میں ٹیلی ویژن واحد ادارو ہو جو کو آسان ذریعہ ہو کہتا ہی اپروچ چو، جے کہ تا کیسا ملی نہ تھا سکو کہ کی ڈسی نہ تھا سکو تو پانجو درشن تے کرائے سکو تھا۔ ہاں بالکل، تو ماں سمجھا تو تینے جو پوچھیں یہی کہانی۔ اچھا، یہ صرف پانجو درشن کرانے جو سبب ہو، اگے زمانے میں چاہتی تو تے کیسٹ کلچر جو کڑو ہو جو جی جی تمام بھی بدھندا ہوندا، تمام گنا فنکار پو ایں تھیندو جو کیسٹ چ پویا تمام گنا فوٹو ایندا ہویا جی جی، انہن جو کیسٹ سان کو تعلق نہ ہوندو ہو جی جی، انہن جو فوٹو دین جو مقصد یہ ہو جی تا جو درشن پانجو کرانو ہے تو پو پانجے کے سجن ساتھی کے چئی چھڈ پویو تے مو جو فوٹو فلانی کیسٹ میں ایندو اوتے دس چے جی جی، سو تا بھی انہی خیال مطابق تا ہوے رات بالکل ماں تازو کل جی گل بدایا تا کے جی سونی پارس سے ملاقات تھی کوئی تقریبا کوئی 15 20 سال کا پو۔ اچھا، تو مو اتن ہی چیں تا ماشاءاللہ تا کے تا سا ان دور کھو وٹھی تا کے سنجانو ہینڈسم سمارٹ ہیں ہن جے کا نشانی بدائی ماں ڈاڈو مکے حیرت تھی کہ ہمیشہ تا جو چشمو ہوندو پر تا جو چشمو وارن میں لگل ہوندو تا کہ اکھن تے چشمو سا کرہم کون ڈٹو تے چھو۔ مجھے یہ من دور جو ایکڑو شوق ہوئے پانجو سمجھو، تو ان مطلب یقینا منیا تو یہ گال تو ان دور میں مو چشمو کدے میں اکھن تے کون لگایو، ہمیشہ مجھے وارن میں اٹکل ہوندو بلیک کلر جو چشمو تمام چشمو ہوندو، تو یہ ایکڑو حوالو ہوئے تو مطلب دسو نا مانو سنانن ضرور پیا۔ اچھا، کتر ڈرامن میں کم کیو بھلا ان پاسے کترو وقت رہیا تما ان فیلڈ میں؟ لیکن وقت دے حساب سان ڈٹھو ویندا ماں سان 10 15 سال تا سان ڈنو ٹائم،
पर सच्ची गाल इहा बि आहे त उते जो जेको मिज़ाज हुयो जेको कल्चर हो उन सां एडजस्ट थियण बि असां जहिड़े माण्हू जी बस जी ॻाल्हि कोन हुई। अच्छा हा, जीअं सिंधीअ में आम चवणी आहे ॾिनो पुटु छुटे जो, त उहो ॾियण वठण वारो कल्चर ऐं अधु पैसा तव्हां रखो अधु पैसा असांखे ॾियो, चेक ठहे त या एडवांस में जमा करायो, पोइ तव्हांखे सुठो कैरेक्टर बि मिलंदो, लीड कैरेक्टर बि मिलंदो, इहे शयूं सभु मुंहिंजे मिज़ाज जे ख़िलाफ़ त इहा बीमारी जेका उनजो आगाज़ थियो। हा, पोइ थींदो ईअं हो त हाणे ज़ाहिर आहे कुझु तालुकात बि डेवलप थिया अहिड़ा कुझु प्रोड्यूसर सां कुझु दोस्तनि सां, हाणे उहे डिनाय बि न पिया करे सघनि जो इग्नोर कनि था, हाणे कमु ॾियणो ई न आहे बिल्कुलु। मूंखे हमेशह साइड लाइन ते रखियो वियो शुरू खां ई। अच्छा हा, पर मां कॾहिं बि ज़हनी तौर ते इन ॻाल्हि खे क़बूल करण लाइ तयारु कोन हुउसि त ग़लति रस्तो ग़लति तरीक़ो इख़्तियार करे मां जेको आहे सो मेन पोज़ीशन में अचां। हा, जेकॾहिं असां को करेक्टर कयूं बि था, पंहिंजो निभाउ बि कयूं था, पाण कमु बि कयूं था, छो भला चैलेंजिंग जॉब आहे, मां करे सघां थो त मां उनजे लाइ ॿिया ज़रिया छो ॻोल्हियां, मां सिफ़ारिश छो करायां, मुंहिंजे लाइ पैसा छो ॾियां, मुंहिंजे लाइ गिफ्टूं छो ॾियां। हा, सही ॻाल्हि, इहो ई सबबु हो। अच्छा, भला पोइ उन खां पोइ वरी अदाकारी खां पोइ वरी हीउ जेको कमु आहे नसुर जो, हीउ जेको कमु आहे नज़्म जो, इहो त तनहाईअ जो कमु आहे, तनहाईअ खे पंहिंजो साथी बणायो तव्हां, ऐं तनहाईअ में दिलि विंदराइण खे कीअं पोइ ॾिठो तव्हां? ॾिसो, इहो लिखण पाण जो जेसी ताईं तालुक़ु आहे त लिखण वारो कमु मुंहिंजो अदाकारी खां बि पहिरीं जा, जॾहिं आउं फस्ट ईयर मेडिकल में आयोसि लियाकत मेडिकल कॉलेज जामशोरा में, अच्छा, त मां सम लिखण जी शुरूआति उन दौर में कई पहिरियों गज़ल। अच्छा, इहो कहिड़ो साल? 84 जुमिलो बि हुयो, त मां चवां थो महीननि ताईं मूंखे माण्हू यादि कंदा हुआ, यादि ॾियारींदा हुआ, तव्हां टीवी में आया हुओ, तव्हांखे असां ड्रामे में ॾिठो, तव्हां ॾाढा सुठा पिया लॻा, ॻोट में ॼाण सुञाण वारा यार दोस्त, त उन वक़्तु उहा अजीब फीलिंग डेवलप थिए पई, माण्हू सुठो पियो लॻो ॾाढो, ऐं आर्टिस्ट खे हिकिड़ी ख़ुशी मिलंदी आहे जॾहिं कोई दादु ॾींदो आहे, आर्टिस्ट खे मिलंदो इहो आहे दादु। सही, कहिड़नि ड्रामनि में वधीक तव्हां हुयो जिन जी सुञाणप तव्हां बणिजी विया, टिनि ड्रामनि जी सुञाणप? सुञाणप त हिकिड़ो शुरूआत वारनि ॾींहनि में ड्रामो कयो हो, उहो फैज़ भुगियो मरहूम हुयो हुनजो डायरेक्टर, ऐं पंहिंजो शौकत शोरे जी सीरियल हुई लिखियलु, बाख हुयो शायदि बाख हुयो, न मिल्कियत, सॉरी मिल्कियत, उन में मुंहिंजो हिकिड़ो टिपिकल क़िस्म जो रोल हो, जेके मवाली न थींदा आहिनि जेके भंग जा ऐं चर्स जा मवाली, ऐं ॻोठनि में मकान ठाहे बाक़ाइदा, ऐं पोइ हलाईंदा आहिनि मकान, हलाईंदा आहिनि ॻोठ जा नौजवान ईंदा आहिनि, या मवाली क़िस्म जा नशी माण्हू जी गॾु थींदा आहिनि, ॻोठ जे नौजवाननि खे बिगाड़णो आहे करणो आहे, इहे सभु शयूं उन में, त उहो करेक्टर हुयो जेको यादगार थियो बाक़ाइदा। मिल्कियत, सालनि ताईं उहो माना छाप रहियो मुंहिंजे, नाटक रंग जो सीरियल हुयो, मतिलबु लिखण जो जेको तव्हांजो ॾांव आहे उहो पहिरियां खां आहे, उहो पहिरीं खां। ऐं मां नाज़रीन खे इहो ॿुधायां त हिकिड़ो किताबु बि आहे मुंहिंजे हथ में जेको तमामु घणो ख़ूबसूरत कहाणियुनि जो किताबु आहे, ऐं जदीद इन जो नालो आहे, जेको अॼुकल्ह आम हले पियो फेसबुक ते, पाण 12 कलाक 24 कलाक बल्कि चवां त असीं ऑनलाइन हूंदा आहियूं, ऐं हिन कहाणी जे किताब जो नालो बि फेसबुक आहे, ऐं साईं डॉक्टर मंसूर क़ादिर साहिब जी हीअ कहाणी जो किताबु आहे। हाणे फेसबुक नालो छो रखियो आहे डॉक्टर साहिबु, इहो बि साईं खे पुछंदासीं, भला हिन में फेसबुक जे बारे में का आहे कहाणी? सर न, इहो हर माण्हू इहो ई सम्झे थो त फेसबुक जे हवाले सां ज़रूरु हिन में को मैटर हूंदो, पर ईअं न आहे। फेसबुक जे इस्तेमाल जे हवाले सां ज़रूरु हिन में मैटर आहे, त असां उनजो इस्तेमालु कीअं पिया कयूं। मूं उनखे उनजी हिकिड़ी स्टोरी आहे जंहिंजो टाइटल आहे फेसबुक, त असां पंहिंजो ग़लति इस्तेमालु जेको कयूं था, ग़लति इंफॉर्मेशन पास कयूं था ऐं वठूं था, हिकिड़ो टाइम किलिंग जॉब आहे असां वटि, जॾहिं त हिन मां तमामु घणो पॉज़िटिव कमु वठी सघिजे थो, उहा शइ हिन में पर असां वटि ईअं थिए थो त पाण जेकॾहिं फेसबुक ते ऑनलाइन थियूं था 2 मिंटनि जे लाइ त पोइ पाण खे कलाकु लॻी थो वञे, कलाक छा तव्हां चयो सॼो ॾींहुं गुज़री थो वञे, नौजवान त 24 कलाक वेठा आहिनि उते, हुनखे का कंहिं बि ज़िमेदारी जो अहसासु कोन्हे, टाइम ईअं बर्बादु पियो थिए। ॾिसो न, का पॉज़िटिव का एक्टिविटी हुजे त माण्हू टाइम बि ॾिए। अच्छा, नेगेटिव एक्टिविटीज़ जो इस्तेमालु तमामु घणो आहे, माना पहिरीं ॻाल्हि त तव्हां पंहिंजो कैरेक्टर लिकायो था, जीअं असल आहे उहो तव्हां ज़ाहिरु नथा कयो, अक्सर ईअं ॾिठो,
हिकड़ी सुठी चमणी पे आए एकड़े दोस्त जी त मानू एडो खूबसूरत हुंदो ना जेतरो फेसबुक ते नजर ईंदो फेसबुक ते नजर और एतरो बुछड़ो हुंदो ना जेतरो शनाख्ती कार्ड में नजर ईंदो उमर होजे ता जी 50 साल या 60 साल ने ता फेसबुक ते जको टैग लगायो ता 55 साल जे एज वारो फोटो पुरानो कडी उन के फिनिशिंग करे वो लगाए छड्यो ता हाने अगियो जको दिसंदड आयो ता उन जे ज़हन में ता जे केडो इमेज डेवलप थिंदो जाहिर जे के उन एज ग्रुप जी का ता छोकरी इंटरेक्ट थे थी तो उन जे ज़हन में तकड़ी या शे वंदी तो उन जो हम और नौजवान है जी बिल्कुल दिसो केतरा एड़ा इंसिडेंट्स अज तई थी चुका है बिल्कुल जो एकड़ी ता जी गाल बोल जे दौरान एकड़ी अंडरस्टैंडिंग डेवलप थे थी मैच्योर थी थी वने गाल पुद ने ता उन लेवल ते पहुंचो ता त ठीक हाने मिलन जुलन खपे या इन हद तई जे कने अंडरस्टैंडिंग थी वे तो मानु एकड़ी बे के पांजो साथी ठाण चाहे तो सही ता हाने मुलाकात जरूरी आ या घरवान ते अप्रोच करनो जरूरी आ वो जने सामू अचंदा एक बे तो खाब चिकना चूर थी ता वने इन का वधिक बदयानती धोखेबाजी इन का बी काब को नेमू या शे जाहिर कर दी हां सही पर यो तो थमरलो एकड़ो पर आजकल वरी ये थे तो आजकल जी दोस्ती जका है वो फेसबुक का शुरू थे थी जी बिल्कुल वो अचे थी वरी व्हाट्सएप ते उन का पो इमो ते अची करे आईमो ते अची करे उन जो दम टूटी वने तो दम निकली वने तो मतलब मुलाकात जो सिलसिलो बन न तो ठे हां मुलाकात का पेरे इलाही रिश्ता टूटी जा वने दिसो ना इन के चबो है सिंधी में चवनी है तो कूड़ के पेर कदम कोन थी ना वो घणो पंध न कर सकंदो सही तंज कर उनकी लॉन्ग लास्टिंग तो है कौन तो उनको जाहिर अल्टरनेट यो अचनो व्हाट्सएप आ या इमो अची वो नजर तो कूड़ घणो वक्त हली न सके सही अच्छा तमाम सुनी गाल कई पे अजकल के हालात के हिसाब से कहानी लिखो था ये समूर कहानी मुख्तसर कहानी ये मुख्तसर लाइन में मुख्तसर सुटन में मुख्तलिफ मुख्त मुख्तसर सिफन में तुम कि समाये वनो था सिर्फ आया तो मकसद की गाल करें रुगो लफाजी कोटेशंस राइटर्स असा थी ये तो घने भांगे तो मुख्तलिफ राइटर्स जहाँ अजकल दिसो ना आलमी अदब एडो आसान थी वो है अप्रोच में जो गूगल से वही सारी दुनिया तुम सामू है पर जो तक अंग्रेजी पढ़ नी अचे तो उनके लिए वही अकेडमी अदमियात पाकिस्तान वालों अड़ो सवलो कम कर जो तकरीबन सजो वो 10-12 वॉल्यूम में ट्रांसलेट कराया दुनिया के मुख्तलिफ शायरी कहानियों जो कुछ भी हाँ असाज नौजवान के जैसे उसे वॉल्यूम हथ अचन था तो उतना कहानी भी खई थी वे ख्याल भी खया था वन तो सीधा जुमला भी खया था उनके ट्रांसलेट कर काफी पेस्ट हो चकर थी इन पे गलायो था डॉक्टर साहब इन पे गलायो था एकड़ो वक्त थियो है साई जो जो त 2-3 वक्त इंदा साई जा पर पेरो वक्त है साई जो सो अस संग रहे जो डॉक्टर मंजूर कादर नौजवान नौजवानी वाले जमाने का वटी कहानियों भी लिखे तो शायरी भी उनजी है अड उन का कहानी बुदंदासी भी सही ए मुख्तलिफ मौजुअन ते कचहरी भी थिंदी सो मिलौ था एक नडी साई का वंचो के दान अस संग रहे जो कला खेतर में एक भेर वरी भलीकार है कला खेतर में अज जो मेहमान शख्सियत है वह तारुफ की घने भांगे मोहताज ना छो तो के मू सुणा मुआशरे की के मू समाज जो ओणान थी उन्होंने शख्सियत में डॉक्टर मंसूर कादिर भी एक है जो पा कहानीकार भी है नज़्म ए नसर जो खूबसूरत शायर भी है माजी की गाल भी कईसी तो वो खूबसूरत अदाकार भी रो पर इन पे वरी उन गाल उत गंढींदुस जै गाल जिता छिगो हुयोसी जै जी गाल जिता छिंजी वही हुई डॉक्टर साहब फरमाय पे तो अजकल कॉपी पेस्ट जो जमानो घो जी नौजवान लेखक गूगल से सर्च कन था दिसन था का कहानी वरी उनमें ही थोड़ी तरमीम कन था शायद तक चवण जो मकसद यो तो वही कहानी अची वे थी हाँ ना हर फील्ड में यो तो शोबिस में अजकल ड्रामा एक तो सिंधी कल्चर असो तबाह थी रुगो लठ कुआड़ी धाड़ेल इन महदूद शोबिस में भी ये शूं कह पी सही जैसे को वो नौजवान थोड़ो इन का हटी करे को नव कम करे तो वो नव कम छो करे वो 3-4 मूवी का इंग्लिश मूवी खड़ी वे तो या इंडियन मूवी खड़ी वे तो वह ऐसी सजो मटीरियल पिकअप करे वो सिंधी में ट्रांसक्राइब करे तो सही सही तो ये तखलीक किथे है ओरिजिनल शे अंदर में एकड़े मानू जी पांजी जिंदगी में जाती जिंदगी में हजारे कहानियों दफन है सही ता पांजी कहानी छोन था जाहिर कयो पांजे पांजा एहसासात छोन था जाहिर कनी कयो पांजू गालियों निरात छोन था कयो समझो ना मुझो बियो कुछ पोने मा इन जे प्रीफेस में भी यो लिखल है ता
भी कहानियों भी कुछ भी ना मुझी जाती जिंदगी जहाँ नंढा नंढा तजर्बा सही जिनके मुँह सिर्फ लिखो है दोस्त उनके नाल शॉर्ट स्टोरीज सही सही पचो पर अजक पा डॉक्टर साहब ये थे तो कहानियों सागुं सागुं हलन थी पे गाना बुधासी जान तो उनमें एक मौजू आ महबूब जो औरत जो या वरी जैसे पा नावल पढ़ा तदें भी साग्या साग्या मौजू फिरन था पर एक गाल सभी के बदलाए थी एक शायर चवानी अंदाजे पाया रंग बदले प्रेजेंटेशन तो तीन होने इंफ्रादियत नजर अच्छा खे जैमें मन इर्शाद जागीरानी नजर अचे तो वो कि है सही वो जिन गाले तो जिन लिखे तो उनमें वो महसूस कराए तो ही मां पान आया सही सही समझो ना पर तसो यो हर मानू सा है वा वा नाला जी तक उन सत्तर जो दौर का कहानी जन लिख शुरू कर अज तीन लिखन था सही बदकिस्मती से वा मशहूर अदीब कहानीकार तो पर उनमें मन वह सलाहियत वह तखलीकियत वो जो जज्बो आगे को मिल चालीन साल सफर तय कर मिले माना सत्तर वाले दौर की कहानी पढ़ो अज बजार सत्रह की कहानी पढ़ो या दह की कहानी पढ़ो तक नई शे को मिली वही रिपीटेशन वही साग्या जुमला वो लफाजी रजाक साहब जो इंटरव्यू किया हुए नई प्रोग्राम में उन भी अड़ी किस्म की गुफ्तगु थी तो उन्नीस सौ चालीस उतालीह वो जो सतन साल सफर है इनमें कहानी में जो चेंजिंग्स आई जी चेंजिंग्स आयु उनमें मजामती कहानी भी लिखी व्यम गोरन के हवाले से उन्होंने बागी कहानी मुझे ख्याल में उनके चेजे तो उसे भी लिखी व्यम पर जी तुम पे तो वा लेखक उ चवंदा रहा तो कहानी मरी वही है कहानी के गोली लगी वही है रजाक सहते साहब वरी यो फरमायो तो उ पा अजकल लिखन को इन चवन कहानी मरी वही है इन ख्याल के तक दिसो यो मो उन दौर में जैसे अब्दुल कादिर जुनेजो साहब यो जुमलो चयो हो तो सिंधी कहानी के गोली लगी हुई असल में सिंधी कहानी की गाल कोन कही हुई ना सही मिसकंसेप्शन है अच्छा को तकरीब हुई पंजो नसीम खल जी तकरीब खल जे हवाले सा नसीम खल जे हवाले नसीम खल के गोली लगी हुई तो हम एकलो सिंबलाइज जे हो सिंबलाइज जे हो तो या नसीम खल के गोली न लगी या पर सिंधी कहानी के गोली लगी तो उन जो वरी असा मतलब यो तो धानी कहानी खत्म थी हुई कहानी के गोली लगी या पर इ होयो कोन हा उन जे पुठिया उन जे लाय वरी जो को लॉजिक थयो मानन त या गाल करण जो वो यो हो तो अब्दुल कादिर पान कहानी लिखन छडे हो हाँ। तो उन मुसादन लफ्जन में कें जाए थे कें तकरीब में यो चो तो कहानी के गोली कोन लगी पर अब्दुल कादिर बजाते खुद टेलीविजन की कोड़की में फांसी पो उते हाँ। ड्रामा लिखण शुरू किया तंजे करे पान कहानी का परे थी कहानी अज भी जिंदा है कहानी मरी न भैया कहानी कार कैद थी कहानी कार कैद थी टेलीविजन की कोड़की में फांसी टेलीविजन की कोड़की में असल गाल ये कहानी लिखजे थी ये कोने त सफा उंदह के नौजवान कंजू कंजू एडियो सुठियों तखलीकूं सामू अचन थियूं पर घणाई जका है वो मायूस कोना वो रिपीटेशन ना लफाजी आ बियो कुछ असा वटे अजकल कोने अजकल वरी कोने अजकल नज़्म लिखण आसान थी वया शायरी तमाम घणी सरजे थी पाण वटे कहानी लिखण जो फुगदान थी वया कहानी कर घट थी वेन तमाम घणा हां दिसो ना ता चो ता नज़्म आसान थी पर नज़्म दुखी में दुखी सिनफ है दुखी सिनफ है पर नौजवानन के लाइ छ उन में दिलचस्पी घणी नजर अचे थी वो गाल वरी वाई कंदासी त ही लफाजी आ लफाजी कुछ कोने नज़्म में बुनियाद है उन जो फिक्र सही जो ख्याल तहां पेश कियो था भी उन जी प्रेजेंटेशन की है बड़ी मुख्तसर लफ्जन में हो जे और उन में गहराई उन में ख्याल उन में अप्रोच एडी त खूबसूरत हो जण कपे गहराई वाली हो जण कपे जो बुधंदड़ मानु छिरकी पे एकदम सही ये तो मुझे लाए नई शे है तो उन के चबो है नज़्म अच्छा सुठी कहानी लिखण चले छ अहम हो जण गुछ ता भी कहानी कार किरदार अहम हो जे उन जो क्लाइमेक्स अहम हो जे थीम उन जी अहम हो जे छ डायलॉग्स अहम हो जन राइटर के फोकस छाते करण गुर्जे जो एकड़ी सुठी कहानी लिखजी बने सुठो कहानीकार उ सडाए मां इन ख्याल जो आया त जेको ब तहां जी कहानी पढ़े तो कह न कह हवाले सा जे कने हु उते पांजो पाण के फील करे तो यार ये तो मुसा ये तो मां भी ई फील कयो कने मुसा थियो शायद मुजी कहानी आ भी जागंदो यो सरातन जो आ भी एकड़े मेरे वही कामयाब था मानी ख बगैर सुतो माने तहां पढ़ंदड़ के पाण सा गड जेकने सलाड़े सगो था यही कामयाब कहानी की एकड़ी निशानी है सही बढ़िया डेफिनेशन अच्छा माहौल ते भी लिखंदा इन कहानीकार सकाफत ते भी लिखंदा इन पुराने जमाने में जी दास्तानन ते लिखबो हो ए जेको है सो हाणी बे एड़े किस्म जे वाक्यन जो इंतजार कन था कहानीकार या इए पे एकड़ो हथ टोक्यो वाक्यो भी लिखी सके तो जी आगे एड़े किस्म जा वाक्य पाण भी ठाईंदा हुआ कहानीकार किसा ठाईंदा हुआ उनको वाक्यो को भी इंसिडेंट्स एक्सीडेंट जेको आ ना वो बुनियादी मुहरक ता है कहानी जो इनमें कोई शक को नहीं
पर मानू इंतजार करे वही हाँ फलानो अदीब बीमारी की हालत में बिस्तरे से पो आ हाँ यो सुबाने या परी अलविदा कह तो उनके लिए ऑलरेडी अजक यो सिस्टम आ मन बयानबाजी टाई रख या उनके हवाले से का शे टाई रख बस वो वो ना उन सा निकता ना हेरा प्रेस में गाल शुरू थी प्रेस में गाली शुरू थी उन्होंने लव्ज ठेल है ने घणी भांगे त अजकल इ तो टीवी की दुनिया में उन ते स्टोरी भी ठाए ता चले टाई ऑलरेडी वो काम करे ता चन मना बा चौंता त जो टाइम बची पयो टाइम बची पयो जी ए गोय में अस पहिलो नंबर अचो गोय में पहिलो नंबर ते स्टोरी बची वई यार इने इने टीवी ते बडो कमाल करी छजो अलावा या तीरी मके याद तो अचे ते एकडे बेरे के टीवी चैनल सोबे ज्ञानचंदानी साहब जी जको है सो एकडी स्टोरी भी ठाए छदी हुई वो अक्सर हालत में रहंदो बीमार रहंदो पर अल्लाह सई उनके वरी शिफा देनी कुछ अरसे कम पोई लडाणो करयो पर वो स्टोरी वरी भी पोई कम आई सो यो अजकल अजकल यो जान हले तो अच्छा ता जी कहानी जो अक्सर टॉपिक छाए ये मौजूआती कहानी लिखो था वजूदियत कहानी हैं या साइंस फिक्शन कहानी हैं सर मां जिंदगी का बाहर नहीं दो मुझे कहानी जिंदगी है अच्छा लाइव लाइफ जेका असि जिंदगी जीऊं था उन में हजारी कहानी हुन ता हजारी तजुर्बा पेश अचन था लमे लमे ते एक नई कहानी ता सामू अचे थी वा शे वा फीलिंग जेका उन के जेका लफ्जन जो रूप बयान तो कहानी जो नालो अचे थी शायर भी तमा रहे आयो ए उन का पूरी ता कहानी लिखी मजो ता के किथे आयो किथे ता जो रूह विंदर जी वियो किथे ता के तस्कीन मिली बिनी पासन के जेकर निश्चित शायरी में या कहानी में हिन वक्त बई शयूं मुझे लाइ अहम आहिनि मां इहो कोन चवंदुसि त मां जेकॾहिं शायरी हालांकि अॼु जे दौर में मां शायरी थोरो घटि थो लिखां पर हिन जो मतिलबु इहो कोन्हे त मूं शायरी करणु या लिखणु छॾे ॾिनी आहे ठीकु आहे अहिड़े तरीक़े सां कहाणी आहे त ॿई शयूं पैरल आहिनि ऐं ॿई शयूं अहम आहिनि मुंहिंजे लाइ अच्छा शायरी में छा लिखियो घणो नज़्म नसीर नज़्म लिखिया या ग़ज़ल घणे भाङे नज़्म आहे ऐं ग़ज़ल बि आहे पाबंद शायरी जो मुझे घट रुझान रो है अच्छा शायरन के वरी हमेशा यह ख्वाहिश होंगी है तो फनकार वरी उनके आवाज जो रूप भी दे गाय जे भी सही शायरी है उन जो करार उठे उन जो लुतु उठे तमा से करे दिसो ना बुनियादी तौर ते अल्लाह जी मेहरबानी सा एकड़ो निजदान त नालो बाय फेम बाय शख्सियत बाय शोहरत बाय सब कुछ मके कदे जिंदगी में फ्रॉम वेरी बिगनिंग कदें इं शे या बुख या लालच को रही है तो तमाम घो मशहूर थी वहाँ मुझा इंटरव्यू छपजन तिठो हों अज तुझे रेयरली किथे तुम इंटरव्यू दिठा हूँ सही सही अगर दोस्त नौजवान अचन था अखबारों वा मैगजीन्स वा मैं डिनाई कह जरूरत को कड़ी जरूरत है तो मुझे शोहरत की बुख को चार शन जो दोस्त गायू हैं बल्कि मुख्य यो भी फख्र है तो जैसे शुरू शुरू में लिखण शुरू किया उन जमाने में अना उस्ताद मोहम्मद यूसुफ हयात हो अच्छा हिकड़ी शे उन कंपोज कई मुझे अच्छा अलग जे केडी शे हुई हुआ नजरूं अटक्यू नेण निमी प्या नजरूं अटक्यू नेण निमी प्या मुर्क जा मन में गुल टड़ी मु बुधो ता जो आवाज भी सठवा नजर ना ना बिल्कुल बिल्कुल ना तो यो कंपोजिशन उन जी हुई पर पोरी हु बीमार थी प्या तो गाय कोन सकया गायो यो जको उन जे शागिर्द को इरशाद यूसुफ है अच्छा इरशाद यूसुफ गाय तो हां हां उन ही गायो जे एक मकबूल कलाम गायो तो जी दिल कुछ आए मु जी सोचो या बिल्कुल बिल्कुल ए उन का पो जी जरीना मुझे एकड़ी शे गाई उन का पो उस्ताद हनीफ लाशारी है उन जो भा है पिंजो वाहिद लाशारी उन तो तमाम घणो गायो तमाम घणो गायो उन के बा टे टम एडा हाथ लगाइन के मुजा चे तो सर इन का बा बाहर वनी सुका या उन जी मेहरबानी या उन जी मोहब्बत है तो जे भी शो ते चैनल ते अचे तो पांजी जाती फरमाइश ते चोंदा तो भाई डॉक्टर मंजूर कादर जी एकड़ी वाई आ हुआ पेश कर दो सब कर वाह वाह तो पो वाने जे भाई जो जिक्र भी थयो गजल जो जिक्र भी तो का शायर याद आ है जेका जे मा असा में लुतफ अंदोज थियो सर बिल्कुल शयूं आइन जी का पेरी मुराद हो जे ता जी जेका शुरू में लिखी हो जे या का फेमस शायरी जी का सिनफ हो जे ता जी मा कोशिश कंदो ता के नई शय जिकने बुधाया कहानी भी ता जी बुधंदा सी हां कहानी पर शायरी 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 भी नई शय हो जन जी बेहतर थिंदो शहर जे ऊचन इमारतुन में मां पांजो गोठ तो गोल्या वाह शहर जे ऊचन इमारतुन में शहर जे ऊचन इमारतुन में मां पांजो गोठ तो गोल्या न नातो न रिश्तो न दोस्त फकत नोट तो गोल्या वाह वाह ईसाई की आज मानू जी न नातो न रिश्तो न नातो न रिश्तो न दोस्त फकत नोट तो गोल्या शहर जे जंग में ख्वाहिशूं सब हामला थी पई वाह वाह शहर जे जंग में ख्वाहिशूं सब हामला थी पयूं हर जाय हर घड़ी जण तमा घोट तो गोल्या वाह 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 गोठ खां गर्जी निकतो हो मूसा गद रेल में वाह गोठ खां गर्जी निकतो हो मूसा रेल में गोठ खां गर्जी निकतो हो मूसा गद रेल में
किथा खा किथे पोतो वनी सो सागियो सोट तो गोले आ हा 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 वाह सही वाह वाह सो सागियो सोट तो गोलिया गोठ मुझे सिंध जा उजाड़ थींदा था वजन गोठ मुझे सिंध जा उजाड़ थींदा था वजन गोठ मुझे सिंध जा उजाड़ थींदा था वजन का त गड़बड़ आहे पिरी सो शहर में खोट तो गोले वाह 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 सही वाह का त गड़बड़ आहे सो शहर में खोट तो गोले शहर में खोट तो गोले वाह वाह हिते त हर बाजी मौत जी बाजी थी लगे वाह हिते त हर बाजी मौत जी बाजी थी लगे हिते त हर बाजी मौत जी बाजी थी लगे गोठ अमन जो अणजान हो सो गोठ अणमोट तो गोले आ हा हा सो गोठ अणमोट तो गोले गोठ जी यादगिरी ता डारे छदी सो आणी भला एक तपंदड़ वारिय ते पेर ऐ बरंदड़ सिज आमता वाह तपंदड़ वारिय ते पेर ऐ बरंदड़ सिज आमता केर थींदो छपर छाव सिंध लाए सो होत तो गोले वाह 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 सही सिंध लाए सो होत तो गोले शहर जे उचन इमारतुन में मा पांजो गोठ तो गोले न नातो न रिश्तो न दोस्त फकत नोट तो वाह वाह सही वाह सो ॾाढी खूबसूरत शायरी डॉक्टर मंसूर कादिर जी ऐं शायरी जे शहर में पाण गुम थी वेंदासीं त पोइ साई केरु वठंदो भला साई वठूं था साई वठी मोटंदासीं त का ख़ूबसूरत कहाणी बि डॉक्टर मंसूर कादिर खां ॿुधंदासीं सो असां सां गॾु रहिजो वञो केॾां बि न तव्हांजो पंहिंजो प्रोग्राम आहे कला खेतर कला खेत्र में एक भेरो वरी भलीकार इरशाद जागीरणी तव्हां सां गॾु आहे ऐं इरशाद जागीरणी सां वॾो अॼु वरी हिकिड़ो कहाणीकार साथी शाइर दोस्त बि गॾु आहे डॉक्टर मंसूर कादिर जंहिंजी तहरीरुनि सां आउं चवंदो आहियां जंहिंजी तहरीरुनि सां जज़्बनि खे जुनून मिलंदो आहे ऐं जी ऐं वरी उनजी शाइरी ॿुधी करे साह खे सुकून मिलंदो आहे शाइरी जो हिकिड़ो इस्म पाण ॿुधी बि चुकासीं दिलि चवे थी अञा हिकिड़ो को ॿियो इस्म थी वञे का ॿी सिंफ थी वञे इरशाद मां तव्हांजे साम्हूं वेठो आहियां साईं इरशाद कंदा वञो ॿुधंदा रहिजी वेंदासीं असां ज़रूरु ज़रूरु जी जी ग़ज़ल का कुझु बंद जी जंहिं घड़ीअ जुदा आहीं वाह जंहिं घड़ीअ जुदा आहीं मूला ॼण त सज़ा आहीं वाह जंहिं घड़ीअ जुदा आहीं मूलाए ॼण त सज़ा आहीं जंहिं घड़ीअ जुदा आहीं मूलाए ॼण त सज़ा आहीं पल भर जो पाछो पिरी ॼण त मूलाए दुआ आहीं वाह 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 साईं वाह पल भर जो पाछो पिरी ॼण त मूलाए दुआ आहीं जीवन तो सिवा उस आतिखी जीवन तो सिवा उस आतिखी वाह तंहिं मथां तूं रिदा आहीं वाह वाह जंहिं घड़ीअ जुदा आहीं मूलाए ॼण त सज़ा वाह साईं वाह सुरहा साह खजन तो वटि सुरहा साह खजन तो वटि सुरहा साह खजन तो वटि थधड़ी मूलाए हवा आहीं वाह वाह जंहिं घड़ीअ जुदा आहीं मूलाए ॼण त सज़ा छा चइजे साईं वाह हिकिड़ी शइ हिन सां गॾो गॾु ॿी ॿुधायां पाण कहाणी ते छो त हे असां वटि हिकिड़ो सुठो इवेंट ईंदो आहे साल जे आख़िर में जेको मतिलबु कल्चर डे जे हवाले सां जी जी साईं ही मूंखे हिन पोएं साल हिकिड़े ईअं कल्चर डे जे दौरान ई ज़हन में हिकिड़ो ख़्यालु आयो जी त मूं वरी उहो लिखी छॾियो जी बिल्कुलु ईअं को ख़्यालु ईंदो आहे त सरजी वेंदो आहे हीअ आहे वाई जी शकल में जी हा जल्दी न कयो फ़रिश्तो कुझु त मूंखे वक़्तु ॾियो वाह जल्दी न कयो फ़रिश्तो कुझु त मूंखे वक़्तु ॾियो मां सिंध सां सेल्फी वठां मां सिंध सां सेल्फी वठां वाह वाह साईं वाह साईं आख़िर में पाण बि सेल्फी कढंदासीं पर सिंधु सां सेल्फी वाह जाम शोरो ऐं अलमंज़र ॾिठा कींझर ऐं मंछर संदा अखियुनि में अक्स के झटिया मां सिंध सां सेल्फी वठां ही रंग मुंहिंजी सिंध जा ही संग मुंहिंजी सिंध जा जग ऐं जहान खे ॾसियां मां सिंध सां सेल्फी वठां सिंध सां सेल्फी वठां कराची हुजे या कश्मोर को मोरो हुजे या बंभोर को जगह जगह झूमा नचा मां सिंध सां सेल्फी वठां आहे कल्चर निरालो सिंध जो आहे कल्चर निरालो सिंध जो ही बालक उजालो सिंध जो आहे कल्चर निरालो सिंध जो ही बालक उजालो सिंध जो
जैके पांजो आइंदो चवा मा सिंध सा सेल्फी वटा मा सिंध सा सेल्फी वटा वाह सही वाह डाटो मजो अची वियो ए ख्यालन दी दुनिया में पूछी व्यासी देखो असा जो अदब है जेके असा इन वक्त परदेई अदब सा मुकाबले चलाए पण तैयार छूं ता जेको सर्जे पियो जेके नौजवान लिखन पिया उन मा के तरीके तो मुतमिन आयो तमा दिसो असा पहिरी भी यो डिस्कस करे चुका हूं ता असा वट जका घणाई है न मिक्दार दी तादाद में तमाम घणो अदब है हां सही पर क्वालिटी वहाँ कोने जगह हो जान खपे किथे किथे कदे कदे रियल ली के शयूं नजर में गुजरन थियूं सही पर थोड़ो हौसला अफसा को मिलंदो आ मानू के जी त हां ना कुछ न कुछ आहे ये उचे विंदो आ त हुंदा ही रात में जे को परे खा डियो बरंदे नजर अचे तो मानू के उनमा उम्मीद रखन करते तो बिल्कुल हुंदा ही ना है सही सो ही सागी मिसाल आ जे एक अद कहानी पर सुठी सरजे थी तखलीकी अदब आ है त उम्मीद करे सके थी त असा जो फ्यूचर जो आ सो उनका वधिक रोशन हो अच्छा अजकल मुख्तसर कान लिखण जो रिवाज पे जी विया इन के की ता दिसो ये कहानी मुनासिब आइन पण च डा वटा आइन यो ट्रेंड सुठो आयो आ मां वरी पांजी गाल ते कायम रहंदुस त एक त उन में ता जो मुहर्रिक जो को जज्बो आ या ख्याल आ फिक्र आ मैसेज आ वो केतर कदर ताकतवर आ सही आई वो पढ़दड़ के पाण सा गड केतर कदर सलाड़े सगड़ दी सग रखे सही जिकर में बई शयो आ तो वो केड़े फॉर्म में हो जे शॉर्ट स्टोरी जे दिसो ना हजार हजार पेज जा नावल पे लिख जन अज भी यूरोप में हां बिल्कुल वो मानु पढ़न था गार्डन में बैठा है ट्रेन में बैठा है दिसो हर मानु हाथ में मेमन मेमन मुगल साहब जो नावल आने बैठो जेबुन ने साल है एड़ी किस्म जो को नालो हो किताब है पूरो किताब सजो एकड़ी मौजूद है आने ते एक भी का पाकिस्तानी राइटर है उर्दू जी उन जो सी 1300 पेज जो एक नावल आयो 1300 पेज जो इतरो थुल अच्छा माने मानु पढ़न था सही पर असाउट अदब पढ़न खास तौर ते सिंधी रीडर्स में सिंधी अदब पढ़न जो रुझान तमाम घट है सही असा पढ़न को सवाल लिखन शुरू था अच्छा आन पढ़न दा लाड़ू की आन जे नौजवान जो चा वाणी लाड़ू एडी लड़ी सगंदो या न पढ़ी सगंदा सिर्फ फेसबुक मैसेजेस ए यो गूगल ते सर्च करे तो ही रीडिंग करे सके दी किताबन जो रुझान घटसी पियो दिसो वो ता वटे मीडिया जा केतरा ही जरिया है खास तो टेलीविजन जका है वो मीडियम ता यूज करे सको ता एड़े किस्म जो स्टोरीज ड्रामेटाइज कयो जो ता नौजवानन जो ज़हन बदलाए सको सही बिल्कुल आसान तरीको आ कर सको उन चले तमाम घणो वक्त लगंदो डॉक्टर साहब तो असा जो डिसंदड़ है ना वो बंदूक ते राजी थी वा उन के जकने बंदूक नथी मिले डिसन छ लाए या छेड़ो नथो मिले डिसन छ लाए पा जकने भारतीय ड्रामा डिसन तो उन में रुगो घर में खेटो भनन देखारिंदा ने और तुम जा पसंदीदा ड्रामा है ये जी बिल्कुल असा वट वरी ये है ड्रामा हलन पे नशुर चंद पे तो उनकी मोट एड़ी मिले थी जो मजबूरी पे या डिस्कस थियो आग में असा जो जनरल से मालकन सा भी थिंदो रहयो तो उनन जी मजबूरी हो चंदा त असा जो स्पॉन्सर्स वो चंदा ता व्यूअरशिप केतरी सही व्यूअरशिप जी मजबूरी जे करे हु अड़ा ड्रामा हलायण लाए मजबूर हैं अदरवाइज ता उन सा गरो गर एतरो तो करे सको ता जेकर ता हफ्ते जा 7 दिन वो ड्रामा हलाए तो हफ्ते में एकड़ो दिन ता से कोई जे तखलीकी अदब के जाए तखलीकी अदब एकड़े दिन जे लाए को क्लासिक किस्म जो ड्रामा बेचे ड्रामो दियो को रोमांटिक स्टोरीज दियो के एड़ा खूर सारी कहानियां लेकिन ऐसा शहरी ड्रामा देन शुरू कंदा सी ता आस्ते आस्ते लाड़ो अच्छी बिंदु मजे बिल्कुल सब से कोशिश हासिल थी रुगो गालिन कण सा कुछ कोन थी अच्छा अदब भी मयार केड़ो हो जण गुरचे कहानी जी लाए एकड़ा मयार थिंदा इन मापा थिंदा इन बड़े लेखक के पढ़ जे नंडे लेखक के पढ़ जे आलमी अदब के पढ़ जे अंग्रेज लेखकन के पढ़ जे पंजे सिंधी राइटर्स के पढ़ जे छा के जे देखो ना जेत्रो ता जो मुतालियो वधिक होंदो स्टडी वधिक होंदी ओतरी ता जी वसत जका है ना वो वदंदी त जे करे यो पाबंदी जरूरी ना है त ता सिंधी पढ़ो उर्दू अदब पढ़ो या अंग्रेजी अदब पढ़ो केड़े के समझो जितरी ता जी अप्रोच है पढ़ो जरूर सही वही मेहरबानी ती डॉक्टर मनसूर कादिर साहब दिल चवे थी अं घी कचहरी कज अचो तो ही कदें कदें मुलाकातू थन कदें कदें मौजू निकरन था तो ये मौजू एतरा तो वसी थी वन जो नंढड़ो प्रोग्राम उनमें मापे को तो वही तक कदें इन प्रोग्राम में दावत ढींदी तीन वही मेहरबानी तुम टाइम कटो ए नाजरीन यकीन है असं तो तमाम पे अस अजोकी गुफ्तगु में को लाभ जरूर पाया हों कला खेत्र में वरी कें बे मेहमान शख्सियत से वरी कें कला के कोहनूर से तवी मुलाकात कराइंदी पर इंदड़ हफ्ते तेसी तई पांजो ख्याल रखो इरशाद जागीरणी अमां खां मोकलाए थो अल्लाह भाई